देखो, अगर तुम्हें ऐसा लग रहा है कि कोई इंसान तुम्हारी वैल्यू नहीं कर रहा है, तो आज से ही तुम यह चीजें करना बंद कर दो और फिर देखो आपकी रिस्पेक्ट कैसे बढ़ती है। नंबर 1, हर किसी के लिए अवेलेबल मत रहो। अगर आप फ्री भी हो तो ये कह दो कि मैं अभी बिजी हूं, क्योंकि अगर आप किसी के लिए ज्यादा अवेलेबल रहते हो तो उनकी नजरों में आपकी वैल्यू डाउन हो जाएगी। नंबर 2, बात करते समय बहुत ज्यादा मुस्कुराना नहीं है और धीरे धीरे बोले। नंबर 3, रोड पर चलते वक्त इधर उधर देखना बंद कर दो। इससे लोगों को कॉन्फिडेंट फील होता है, इसलिए नजरों को हमेशा सामने रखो और कॉन्फिडेंट के साथ में चलो। नंबर 4, आप किसी से भी मिले तो आंखों से आंखें मिलाकर बात करें। और हाँ, मुझे सब्सक्राइब भी कर लो, हमेशा कुछ ना कुछ नया सीखने को मिलता रहेगा।